of all the audience present here, and on behalf of Nagpur, Raisoni Group of Institutions, Chiknavis Center, and SGR Knowledge Foundation. Rujuta ma'am needs no further introduction. We all know that we all are fan of hers, and accordingly we have invited her, and we are thankful that she accepted our invitation. I request Mr. Hitesh Sankleja, CFO Raisoni Group of Institutions, to welcome her with a memento of Raisoni Group of Institutions. Rujuta ma'am is a winner of Nutrition Award from Asian Institute of Gastroenterology, expert and among the world's most followed nutritionists. I request our venue partner and our associate for this knowledge series, without whom we cannot run this knowledge series, I can say now. I request Mr. Mohan Sarvate, Director, Chiknavis Center, to welcome her with a sapling. Before you, to please fill up the feedback form we have given you people, so that on the number you have provided, we will be able to give you the intimation of further sessions. And accordingly, I would like to request all that after the session, we have kept the podium there with the mic. So after the session, you will require to queue up and then accordingly ask the questions to Rujuta ma'am. I'll hand over the session to her, please. For having me here. So I don't know how you guys work, but can we just have everyone ahead? Is that okay? Yeah. Few people are coming, but the talk is starting at 5. Okay, so I will go down. Hi, Anaga. Yeah. All right. Hi, so I'll just come while we wait for, you know, everyone else to arrive. Aap yahan se kya karenge? Theek hai, but I think more people Marathi hai. Okay, so then I'll just talk in whichever language I can speak in. Yeah. Cool. As you all know, I'm from Mumbai. One of the things which is extremely important for any one of us to get healthy is to ensure that we are all starting and ending on time. You know, that's the most critical thing. And I often feel that one of the things that India needs to give up on, we are kind of holding on to it. And the stuff that we should be really holding on to, we are giving up on it. Huh? What is it that we should be holding on to? So step one of eating correct that we should really be holding on to. Are you all able to see me? Piche? No, na? So what should I do? Aapko yahan se hatna padega. You know? Usko bhi hata denge. Aap aa jaiye. Now my move this. Khali questionnaire ke bane karo. Good. This way VIPs and normal people, everyone can see. Okay, good, all right. What is it that we all should be holding on to? Hum sabko kya hold on karke rakhna chahiye? To number one, hamara food heritage. Hum log ko hold on karke rakhna chahiye. What is the meaning of food heritage? Food heritage ka matlab ye hai that hum log pehle jab India mein khana khate the, to hum log kabhi bhi ye nahi sochte the ki kisme carbohydrate hai, kisme protein hai, kisme fat hai. Hum log hamesha yahi sochte hai ki kya mere aaju baaju mein grow hota hai, matlab kya local hai, kya abhi season mein kya hai. So what is seasonal? And the third thing that we would think about is that kya ye mere food heritage ko belong karta hai ke nahi karta hai? Kyunki jab Nagpur jaisi jagah hoti hai to us par Maharashtra ka, Vidarbha ka, Madhya Pradesh ka bahut sare jagahon ka influence hota hai. Agar dal bhi hum log banaye to jo Nagpur mein banegi aur jo Kolhapur mein banegi usme farak rahega, jo Mumbai mein banegi jo Nagpur mein banegi usme farak rahega. Sabse achhi dal kahan banegi? Nagpur mein, obviously. You know, sabse achhi chakni kahan banegi? Obviously, Nagpur mein. Kyun? Kyunki we are following local, seasonal, and what is according to our food heritage. Lekin aaj cool or young or affluent wagera wagera hone ke chakkar mein, hum log local, seasonal or food heritage ki cheeze chhod dete hain. Aur hum log किसमें कार्बोहाइड्रेट है, किसमें लो प्रोटीन है, किसमें लो फैट है या खाली गुड फैट है, उसके हिसाब से खाना खाना चालू कर देते हैं इस आशा में
ke that will make us look good. You know, somehow it is going to make us look thinner, somehow it's going to make us look sexier, somehow it is going to make us look healthier, somehow aise khake itna tras agar main khud ko dungi aur khaungi to shayad mera diabetes, blood pressure, obesity sab kuch chala jayega. लेकिन होता क्या है, होता ठीक उल्टा है कि जैसे जितना जितना हम लोग फूड में ड्रामा करना चालू कर देते हैं उतना उतना हमारा शरीर बढ़ता रहता है. तो हमारी जो सभ्यता और संस्कृति खाने के साथ जो है वो हमको उससे हमको जोड़ के रहना चाहिए. यू नो वी नीड टू कैरी दैट अलोंग, नॉट जस्ट कैरी दैट अलोंग बट वी ऑल्सो नीड टू एंश्योर कि वो हम हमारे नेक्स्ट जनरेशन को दें. नेक्स्ट जनरेशन को हम कैसे दे पाएंगे, इफ एंड ओनली इफ वी प्रैक्टिस एंड फॉलो इट एंड वी वैल्यू इट, तभी ये नेक्स्ट जनरेशन को जाएगा. और ऐसी कौन सी चीज़ है जो हमको तुरंत बाहर निकाल के फेंक देनी चाहिए हम लोग में से, और यू नो वॉट इज द स्टफ विच मेक्स अस लुक बैड. सो द स्टफ दैट मेक्स अस लुक बैड इज ए नॉट रीचिंग ऑन टाइम, ओके, बी कीपिंग वी आई पी सीट्स रिजर्वड, वी आई पी इज कमिंग आफ्टर 5 o'clock, राइट, सी हैविंग दिस डिस्क्रिमिनेशन. ये वी आई पी है, ये नॉर्मल लोग हैं, यू नो, तो नॉर्मल लोग टाइम पे आएंगे, वी आई पी लोग बाद में आएंगे, ओके. तो ये जो है ये हमको बाहर उखाड़ के फेंक देना चाहिए. ओट्स खा के, सीरियल्स खा के, बिस्किट खा के हम लोग ज़्यादा यंग और कूल नहीं दिखेंगे. यू नो बाहर अगर आप देखोगे तो बाहर जो वी आई पीज होते हैं वो टाइम पे आते हैं. ओबामा जो है वो खुद का छाता खुद पकड़ता है, ट्रंप भी खुद का छाता खुद पकड़ता है. हमारे यहाँ के वी आई पीज अलग बिहेव करते हैं, तो वी हैव टू लाइक स्ट्रीम लाइन आवर बिहेवियर. वुडंट यू अग्री? यस, वेल डन. सो नाउ क्लैप ऑन दिस. सो इफ फ्यूडलिज्म इज आवर हेरिटेज, वी नीड टू गेट रिड ऑफ इट. बड़े छोटे में कोई अंतर नहीं होना चाहिए, क्योंकि बड़ा छोटा कोई नहीं है, बड़ा छोटा पूरा हमारे थाली पे दिख जाता है. हमारे व्यवहार से ही हम बड़े छोटे हो बनते हैं, एंड यू नो वी नीड टू नो दैट. एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली इन आवर व्यवहार विद फूड. सो पॉइंट नंबर वन, इफ यू नो व्हाट्स द फर्स्ट स्टेप टू हेल्दी लिविंग, डोंट थिंक अबाउट फूड इन टर्म्स ऑफ व्हाट इज कार्बोहाइड्रेट, व्हाट इज प्रोटीन एंड व्हाट इज फैट. थिंक अबाउट फूड इन टर्म्स ऑफ लोकल क्या है, सीजनल क्या है, मेरे फूड हेरिटेज के हिसाब से क्या है. इज दैट गुड इनाफ फॉर एवरी वन? ओके, ऑल राइट, दैट्स स्टेप नंबर वन. स्टेप नंबर टू, दिन की शुरुआत हमेशा एक फ्रेश फ्रूट के साथ, या जैसे आपके यहाँ पे जब अभी सर्दी पड़ेगी तो स्टार्ट योर डे विथ नट्स एंड नॉट विथ अ कप ऑफ चाय और कॉफी. So how many of you are still starting with a cup of chai or coffee? A lot of us start with a cup of chai and coffee and then we worry ke you know even milk hona chahiye ke A2, low fat milk hona chahiye ke skim milk ke 2%, shakkar hona chahiye ke sweetener, स्टीविया होना चाहिए कि पता नहीं गॉड नोज वॉट. बट वॉट वी आर डूइंग इज हम लोग का बेसिक आदत ही गलत है. सो द बेसिक आदत क्या गलत है कि सुबह उठते ही हमको खुद को फटका मार के दिन का शुरुआत नहीं करना चाहिए. दैट विच इज एग्जैक्टली वॉट चाय और कॉफी डज, दैट इट किक स्टार्ट्स योर डे, इट अप्रूट्स यू फ्रॉम नेचुरली वेकिंग अप एंड देन इट पुट्स यू इन अ साइकिल वेयर डे इन एंड डे आउट, मंथ आफ्टर मंथ, ईयर आफ्टर ईयर, इफ यू डोंट गेट दैट चाय और कॉफी आपका दिन ही चालू नहीं होता है. मतलब समथिंग एज बेसिक एज बाथरूम में भी आप नहीं जा पाए होते हो अगर आपने चाय या कॉफ़ी नहीं पी. तो अगर हमारा डाइजेशन, एक्सक्रीशन, सोच, ये सारा कुछ एक स्टिम्युलेंट पर आके रुक गया तो वी आर जस्ट एडिक्ट्स, यू नो, ऑफ समथिंग. सो वेक अप इन द मॉर्निंग एंड स्टार्ट योर डे विथ ईदर अ फ्रेश फ्रूट और हैंडफुल ऑफ नट्स, और उसके बाद में चाय या कॉफ़ी आप पीजिए. इज दैट ओके? या सो दैट्स स्टेप नंबर टू. इट्स सिंपल इनफ बट यू नीड टू वर्क एट फॉलोइंग इट. सबसे अच्छा फ्रूट कौन सा है जिससे कि आप दिन की शुरुआत कर सकते हो, जो सर्दी और गर्मी में दोनों में? केला. हाँ, बनाना. लेकिन बनाना को भी हम लोग ऐसा लो प्रोफाइल मानते, अच्छा है क्या बनाना, यू नो इट्स अवेलेबल एवरीवेयर, लेट मी गेट अ कीवी. तो कीवी का एड भी आता है, हैशटैग सीजन प्रूफ, और हमको हमेशा यही लगता है कि किसी और का रहेगा, कहीं दूर से आएगा तो वो असली में अच्छा रहेगा. बट एक्चुअली क्या रहता है, विच इज़ दी ओरिजिनल सीजन प्रूफ
फ्रूट ऑफ इंडिया जो कि 12 महीना मिलता है, बनाना या केला. सो स्टार्ट योर डे विद अ बनाना एंड देन इफ यू वांट यू कैन हैव योर चाय और कॉफी. सो इज दैट गुड इनफ एज स्टेप टू? गुड. स्टेप नंबर थ्री, मेक श्योर दैट बिफोर यू लीव फ्रॉम योर होम्स यू ईट समथिंग. एंड वॉट शुड दैट समथिंग बी? अगर आप गूगल करो नागपुर में आ रहे हो और नागपुर लोकल फूड ढूंढो, तो वन ऑफ द फर्स्ट थिंग्स दैट कम्स इज पोहा. आर यू ऑल ईटिंग पोहा? और हैव यू गिवन इट अप फॉर के सीरियल और समथिंग? ओट्स, ओट्स कितने लोग खा रहे हो असली में बताओ? कोई कोई लोग. गुड, नॉट बैड. या ओनली दीज मैनी ऑनेस्ट पीपल ना? So only these very honest people. So of course oats is poha is what you should be eating. कितने लोगों को लगता है कि मेरे बाकी सब तरफ से ठीक है, सिर्फ मेरा पेट बहुत बड़ा है? Good. So जितने भी लोगों को ऐसे लगता है कि मैं बाकी सब जगह से ठीक हूँ, सिर्फ मेरा पेट बड़ा है, उन सबको ये पता होना चाहिए कि जितने ज़्यादा आप पैकेट खोलोगे दिन के, उतना ही पेट फूलता रहेगा. सो जितना पैकेट खुलेगा उतना पेट फूलेगा. अगर पेट को कम करने का है तो दिन में एक भी पैकेट नहीं खुलना चाहिए. सो नो ओट्स, नो सीरियल, नो बिस्किट. बट पीपल इवन से थिंग्स लाइक, अरे पर ये तो डायबिटिक बिस्किट है, सुना है आपने उसके बारे में? या ये डायबिटिक मतलब क्या कि इसमें ये खा के मज़ा भी नहीं आता है, तो फिर इसमें इसे खाने में क्या प्रॉब्लम है? तो प्रॉब्लम ये है कि उसमें मज़ा नहीं आता है. दैट्स वन ऑफ द फर्स्ट थिंग्स. एंड द अदर थिंग इज पोहा, उपमा, इडली, डोसा, पराठा, थालीपीठ, ऑल दीज आर ऑल्सो एक्सट्रीमली गुड फॉर डायबिटीज, ब्लड प्रेशर, थायरॉयड, वेट लॉस, arthritis, osteoporosis, heart disease and cancer. But then why don't we not know about it? We don't know about it because none of these foods make a part of either the nutrition syllabus that dietitians study, okay, or the medical syllabus that the doctors study. So syllabus mein kya aata hai? Kela, chikku, sitafal, mango, ये नहीं आता. सिलेबस में क्या आता है? एप्पल, ऑरेंजेस, मे बी सम मेलन्स, बेरीज. तो हमको क्या बताया जाता है? ये सब खाओ, ये मत खाओ. सिमिलरली व्हेन इट कम्स टू फ्रेश हॉट फूड, कभी भी ये नहीं आता कि पोहा, उपमा, इडली, डोसा, इसमें कितने सारे बेनिफिट्स है, ये कैसे अच्छे ग्लाइसेमिक इंडेक्स के है, हाउ दिस लीड टू स्टेबल ब्लड शुगर्स, हाउ दिस विल लीड टू वेट लॉस. दैट इज नॉट द स्टफ दैट यू एवर रीड. व्हाट डू यू रीड? के ये सीरियल के साथ अगर आप लो फैट मिल्क खाओगे तो आपको क्या क्या बेनिफिट्स मिलेंगे. सीरियल, मिल्क, ये सारी जो चीज़ें हैं, और स्पेशली लो फैट मिल्क, स्किम मिल्क एंड स्टफ लाइक दैट, ये कहाँ से आती है? ये फूड इंडस्ट्री से आती है. पोहा, उपमा, इडली, डोसा, पराठा, अगर आप ये सब कुछ खाओगे तो इसके सारे ओके इंग्रेडिएंट्स कहाँ से आएंगे? फार्म्स से आएंगे. सिलेबस कौन बनाता है? फूड इंडस्ट्री या फार्मर्स? फार्मर्स. आई थिंक यहाँ पे आप सबको मालूम है कि हमारे फार्मर्स की क्या हालत है, किस वजह से हालत है. बहुत बार हमको लगता है कि गवर्नमेंट और पॉलिसीज़ के वजह से ये उनकी हालत है, बट एक्चुअली उनकी जो बुरी हालत है वो हम, मेरे और आपके जैसे कंज्यूमर्स के वजह से है कि हम आज कम से कम फार्म से डायरेक्टली खाना पिकअप करते हैं और मैक्सिमम हम लोग फूड इंडस्ट्री का खाना पिकअप करते हैं. तो हर क्वार्टर में प्रॉफिट्स कौन बुक करता है? फूड इंडस्ट्री, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री. और हर क्वार्टर में सुसाइड कौन कमिट करता है? फार्मर. उसका रिस्पॉन्सिबिलिटी किस पे? आप पे और मेरे पे, यू नो. सो जैसे हमने नेचुरल, मतलब हमने फार्मिंग भी छोड़ दिया, फार्मिंग के लिए जो रिस्पेक्ट था वो छोड़ दिया, और उसके साथ हमारे किचन के लिए भी जो हमारा रिस्पेक्ट था वो भी छूट गया, ओके. तो ना हम लोग फार्म से डायरेक्टली पिकअप करते हैं, ना हम लोग किचन में कुछ फ्रेश बनाते हैं, एंड दैट इज़ द रीज़न वाई हमारा पेट फुल रहा है. अगर हम हमारे लैंड, सॉइल, वाटर रिसोर्सेज की वैल्यू नहीं रखेंगे तो ऑब्वियसली हमारा हेल्थ भी बिगड़ने ही वाला है. देर इज़ नो चांस दैट सॉइल हेल्थ विल गो डाउन बट आवर हेल्थ विल इम्प्रूव. एवरीथिंग वर्क्स टुगेदर एज अ लिंक. सो द थर्ड स्टेप इज दैट डोंट लीव होम विदाउट ब्रेकफस्ट. मेक श्योर दैट यू आर ईटिंग अ फ्रेश हॉट ब्रेकफस्ट
every day. अंडा कितना लोग खाते हैं? करेक्ट, गुड. कितना खाते हो अंडे में, क्या खाते हो? सिर्फ पीला के सिर्फ वाइट? फुल ना? गुड, वेरी गुड. एवरीवन इज ईटिंग बोथ. कितना लोग डर डर के बोथ खा रहे हैं? आजकल हमको डर ही लगता है, अगर कुछ भी खाना टेस्ट में अच्छा है तो हमको उससे डर लगता है. इट्स लाइक अगर लड़की खूबसूरत है तो उससे हमको बात करने में डर लगता है. अगर लड़का अच्छा है तो हमको लगता है नहीं नहीं अच्छा लड़का हो ही नहीं सकता, दिस इज अ फैंटेसी. सो वी हैव टू रियलाइज दैट यू नो वट एवर इरिस्पेक्टिव ऑफ वट वी थिंक अबाउट मेन एंड वुमेन, देर इज सच अ थिंग एज गुड टेस्टी हेल्दी food, and we must not let the food industry condition us into believing ki agar health rahega to taste nahi rahega. Saoji cuisine khane wala is sab logo ko malum hai ki taste aur health dono ek sath chal sakte hain. To wahi humko har ek cheez mein dhoondhna chahiye. Agar aap anda kha rahe ho to pura khaiye, nahi to murgi ko bhi bura lagta hai ki anda to le liya aur peela khaya bhi nahi. तो अगर खाना ही है तो पूरा खाइए, अगर नहीं खाना है तो उसमें से कोई भी पार्ट मत खाइए. सो आर दीज टॉप थ्री थिंग्स क्लियर? ओके, वेरी गुड. फोर्थ इम्पॉर्टेंट थिंग आई वॉन्ट टॉक टू यू अबाउट फैट्स एंड ऑयल्स. ओके, वॉट काइंड ऑफ फैट्स एंड ऑयल्स? घी खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए? खाना चाहिए. कितना खाना चाहिए? थोड़ा सा. सी एवरी वन योर ओके इज सेइंग थोड़ा सा, बट वॉट इज द रियलिटी? जितनी औकात हो उतना, दैट इज रियली द रियलिटी. जितने आप ज़्यादा अमीर हो, जितना आप ज़्यादा लेट आते हो, जितना आपके लिए सीट रिजर्व रहता है, उतना आपको ज़्यादा खाना चाहिए. बिकॉज दैट इज एक्चुअली स्टफ विच इज गोइंग टू हेल्प यू गेट अ स्लिमर वेस्ट. वॉट गेट्स यू अ स्लिमर वेस्ट? ईटिंग इसेंशियल फैट. आज US में देर इज समथिंग कॉल्ड एज यू नो, आप कहीं भी जाओ, अगर आप अमेरिका के 5-star में रुके हो तो उनके ब्रेकफास्ट में आपको क्लैरिफाइड बटर मिलता है. वॉट इज द मीनिंग ऑफ क्लैरिफाइड बटर? घी. तो उधर के अगर आप अमीर हो तो आप घी खा रहे हो, और यहाँ के अमीरों के पास पहले दूध और घी की नदियाँ बहती थी, गुड हेल्थ की भी बहती थी. तो हम लोगों ने घी को स्विच कर दिया. अभी हम लोग आइदर रिफाइंड राइस ब्रैन ऑयल खा रहे हैं, उसके पहले हम लोग वर्जिन ऑलिव ऑयल खा रहे थे, उसके पहले हम लोग रिफाइंड सैफ्लावर सनफ्लावर ऑयल्स खा रहे थे. व्हाट हैपेंड टू आवर हेल्थ? हार्ट डिसीजेस की मात्रा बढ़ी या घटी? ओबेसिटी की मात्रा बढ़ी या घटी? इंसुलिन रेजिस्टेंस बढ़ा या घटा? वी आर जस्ट गेटिंग कंसिस्टेंटली सिकर एंड वी आर कंसिस्टेंटली मूविंग अवे फ्रॉम फूड दैट वी हैव ट्रेडिशनली ईटन. तो घी खाना चाहिए. जिन जिनको आपने देखा होगा कि कभी भी आप डाइट पे जाओ तो लोग बोलते हैं कि अगर आप डाइट पे चले गए तो आपका बाल और स्किन खराब हो जाता है. हर्ड ऑफ दैट? या क्यों खराब हो जाता है? क्योंकि घी बंद हो जाता है. हर एक डाइट में घी बंद हो जाता है. और अगर किसी को हार्ट डिसीज़ वगैरह हुआ हो तो उनका तो 100% बंद कर देते हैं कि अगर आपको हार्ट अटैक आया या कोलेस्ट्रॉल हो गया तो घी बंद. लेकिन आपको बाईपास होते ही दूसरे दिन मारी बिस्किट मिल जाता है चाय के साथ. हैव यू सीन दैट? हॉस्पिटल के अंदर ही. सो वॉट इज़ द मैसेज? कि फूड इंडस्ट्री से आएगा तो चलेगा, आपके किचन में बनेगा तो नहीं चलेगा. क्या बिस्किट घर पे बने हुए घी से हेल्दी हो सकता है? उसमें उसके अंदर जो फैट है, ऑब्वियसली नो. बट यू नो दे विल टेल यू कि अभी रोटी सूखी, अभी अगर वरण भात खाओगे तो उसके ऊपर घी नहीं डालना, अगर दाल बाटी खाओगे तो उसके ऊपर घी नहीं डालना. लेकिन बिस्किट आप खा सकते हो हर रोज़, आप सीरियल हर रोज़ खा सकते हो. सो दिस इज इसेंशियली द मेन मैसेज. वी हैव टू बी एबल टू सी थ्रू द मेन मैसेज एंड नो दैट एवरीथिंग दैट्स कमिंग फ्रॉम आवर फार्म्स एंड एवरीथिंग दैट्स कमिंग फ्रॉम आवर किचन्स इज इन फैक्ट गुड फॉर आवर हेल्थ. सो इज दिस क्लियर दैट यू नो यू शुड बी ईटिंग घी? कितना घी खाना चाहिए? नंबर वन, जितनी औकात हो उतना. नंबर टू, जो खा रहे हो उसके हिसाब से. So 1 teaspoon at every meal, 100%. So 1 teaspoon for breakfast, 1 teaspoon for lunch, 1 teaspoon for dinner. But then if you are making anything special, जैसे अगर आप पूरन पोड़ी खा रहे हो तो 1 teaspoon में काम चलेगा? नहीं चलेगा. अगर आपने दाल बाटी खाया तो 1 teaspoon में काम चलेगा? नहीं चलेगा. अभी यहाँ जब सर्दी होगी और आप बाजरा का रोटी बनाओगे तो 1 teaspoon में काम चलेगा? नहीं चलेगा. So you will need more ghee when you are eating certain things. And then you will need lesser ghee when you are maybe eating something like a khichdi or a
dal rice or just a roti sabzi. So is that clear? You can never decide and never really think that this is my upper limit of ghee. There is no such thing as upper limit of ghee. Paisa kamane ka upper limit hai kya? To ghee bhi khane ka upper limit nahi hona chahiye. Khali, aap, you know, it's only about how are you using ghee. So use that much ghee ke khane ka flavor aur enhance hoke aapko uska experience karne ka maza hai. And not so much ke wo pura flavor hi usme drown ho jaye. Okay, that's all that you have to do. That's very very easy to follow. Hum har koi apna apna adjust kar sakte hai. So is that clear about ghee? Good. With that, what is the oil that you should be using? कच्ची घानी का कौन सा ऑयल? ग्राउंडनट ऑयल. सारी कच्ची घानियाँ बंद हो रही है कि नहीं हो रही है? क्यों, किसने बंद करवाई? मैंने और आपने, हम सब लोगों ने मिलके बंद करवाई. क्यों? वर वी अगेंस्ट लोकल बिजनेसेस? नो, वी वर अगेंस्ट, यू नो, वी वर जस्ट चेजिंग हेल्थ एंड वी वर टोल्ड दैट हेल्थ इज गोइंग टू कम आउट ऑफ पैकेट्स. So we got more and more packets, we got more and more alien packets, we got more and more packets of things that we couldn't even pronounce. Kyunki hum log ko yahi sikhaya jata hai ki agar aap pronounce nahi kar pate ho to aapke liye bahut acha hai. Jaise ki quinoa, kisi ko aata hi nahi hai kaise bolne ka. So then we, oh, matlab ye bahut acha rahega mere liye. So if you're getting oil, it has to be kacche ghane ka groundnut oil. Aapka jo sara cooking hai, that is fine tuned टू द कच्चे घाने के पीनट ऑयल के बॉयलिंग पॉइंट एंड वॉलेटिलिटी पे. क्योंकि आपने अगर देखा रहेगा, हम सब लोगों के क्विजींस में जो माइनर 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 जो सारे चेंजेस है, दे आर ऑल बेस्ड इसेंशली ऑन वेदर दिस रेसिपी यूजेस घी और इट यूजेस ऑयल एंड क्या टेम्परेचर पे इसका स्मोकिंग पॉइंट हिट करता है ऑयल का या आपके कुकिंग मीडियम का. तो आर recipes have already been perfected for that. So is that okay that you stick to your own recipe? Recipes ko Google se mat download kijiye. Recipes ko aaj hi se download kijiye. Aur fir wahi recipe banaiye aur kacche ghani ke groundnut oil mein banaiye. Is that doable for everyone? So ghee and kacche ghani ka groundnut oil, that's point number 4. One more point in point number 4. Are you guys famous for eating chutneys? Yeah? What kind of chutneys do you make? Every time you make chutneys, you would have noticed that all the chutneys are made of a seed, right? Of some kind of seed. So either a til or a peanut or coconut or arshi or, you know, various seeds which are rich in essential fatty acids. इसेंशियल फैटी एसिड्स अगर हम एडिक्वेट अमाउंट्स में खाएंगे, और हमारे यहाँ पे ऐसे ही होता था कि एटलीस्ट लंच में तो हम कोई ना कोई चटनी खा ही लेते थे, यू नो, एटलीस्ट टू टाइम्स अ डे वी वुड हैव सम काइंड ऑफ चटनी, और एटलीस्ट इफ नॉट चटनी वी वुड लैंड अप हैविंग कोशिंबीर एंड देन कोशिंबीर वुड हैव पीनट पाउडर ऑन इट. या सो व्हाई वुड वी हैव ऑल ऑफ दीज इसेंशियल सीड्स? वी वुड हैव दीज इसेंशियल सीड्स क्योंकि जब हम इसेंशियल फैट्स जब हम खाते हैं तो हमारा जो ब्लड शुगर है वो इट स्टार्ट स्टेबिलाइजिंग. लेकिन अभी हमको क्या हो गया है, इफ़ वी हैव डायबिटीज एंड स्टफ, व्हाट आर वी टोल्ड, आर वी अलाउड दीज थिंग्स? नो, वी आर पुट ऑफ द चटनीज, वी आर पुट ऑफ द घी. व्हाट हैपेंस टू आवर डायबिटीज? एक आदमी रहता है जो हाइपोग्लाइसेमिक ड्रग पे 500 मिलीग्राम्स के साथ स्टार्ट करता है, विद इन 2 or 3 ईयर्स दे आर ऑन एटलीस्ट 2000 मिलीग्राम्स. टू थिंग्स हैपन, यू रिमूव देम फ्रॉम फूड हेरिटेज. आप फार्म से उनको निकालते हो और फार्मेसी में उनको डालते हो. तो फार्मेसी अच्छा चलता रहता है, यू कीप सेलिंग मोर एंड मोर एंड मोर मेडिकेशंस एंड ऑल मेडिकेशंस, माइंड यू, आर फॉर द रेस्ट ऑफ योर लाइफ. हैव यू हर्ड दैट? अभी आपको ज़िंदगी भर लेना पड़ेगा. तो अगर आपको 30 या 35 में हो गया, आप 80 तक तो आराम से जियोगे, तो 50 साल इंटू 365 ईयर्स हर रोज होएगा. व्हाट अबाउट द फार्म्स? उनका उतना ही हर रोज नहीं होएगा. So what we have to do is that we have to keep up with eating chutneys, we have to keep up with eating ghee, we have to keep up with cooking in peanut oil so that our farms thrive and our dependency on pharmacies begins to go down so that we naturally begin to experience a healthy life. Is that understood? Because that is something which will give us
steady blood glucose response. What's one of the things that Nagpur likes to fry in oil? Samosa. But now you fry your samosas or air fry your samosas? Because if you plan to air fry your samosas, surely don't call me to eat them. Air fried samosas, baked samosas, this is not the stuff that I'm interested in. Agar Nagpur mein aaye ho to at least garam garam deep fried samosa to milna chahiye, ke samosa ko haath lagate hi haath ko agar chakka nahi baitha to Nagpur mein khaya aisa lagta hi nahi hai. So all your traditional recipes you need to keep up with. That's all that you need to do. So is point number 4 well understood? Good. Point number 5, often an undervalued aspect of our life, something which we know but we have kind of stopped doing. Ke khana khate waqt TV nahi dekhna chahiye. Okay? Kitne log dekh rahe hai abhi? Very good. At least you're honest. I appreciate that. You know? To kitne log band karenge TV? Kitne din ke liye? Pata nahi. तो डाइनिंग टेबल के उधर क्या नहीं होना चाहिए? टीवी नहीं होना चाहिए. बेडरूम के अंदर क्या नहीं होना चाहिए? टीवी नहीं होना चाहिए. वन ऑफ माय क्लाइंट्स इज इनटू रियल एस्टेट, तो वो रियल एस्टेट स्टडी करने के लिए जापान गया था. एंड देन व्हेन ही केम बैक फ्रॉम जापान ही टोल्ड मी कि टोक्यो एक्चुअली में बहुत एक्सपेंसिव है रियल एस्टेट, एंड जापानीज पीपल आर नोन टू बी एक्सट्रीमली एफिशिएंट विद द यूज़ ऑफ स्पेस, यू नो. सो ही वाज टेलिंग मी कि जापान में आदमी कितना भी हो, चाहे उसके पास स्टूडियो अपार्टमेंट हो या उसके पास 2 BHK हो या 3 BHK हो, बाथरूम एक ही रहता है. एक से ज़्यादा बाथरूम नहीं रहता है वो किसी भी जापनीज टोक्यो के घरों में, बिकॉज जापनीज पीपल आर इफेक्ट एफिशिएंट एंड दे फील के बाथरूम में क्यों टाइम लगेगा, वो तो फटाफट अपना काम हो जाएगा. सो आई वॉज थिंकिंग अभी ये लोगों ने तो एक बाथरूम कर लिया. इंडिया वेंट फ्रॉम 1 bathroom टू मैनी बाथरूम्स. अभी घर में लोग कम रहते, बाथरूम ज़्यादा होते हैं. पता नहीं किसके लिए हम लोगों ने इतने सारे बाथरूम्स बनाए रखे हैं, पर होते बहुत सारे हैं. सो वन इज़ दैट, बट द सेकेंड थिंग आई फील दैट वी हैव ऑल्सो बिगन टू नीड सो मैनी बाथरूम्स इज बिकॉज वी हैव नाउ बिगन टू ईट इन फ्रंट ऑफ अ टीवी. अगर हमारा डाइजेशन इज अफेक्टेड बाय एंटरटेनमेंट तो बाथरूम में बहुत सारा टाइम लगेगा और एक बाथरूम में सबका काम नहीं होएगा. सो सबको अलग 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 बाथरूम्स हमको बनाने पड़ेंगे. सो इफ वी नीड टू गो बैक टू एफिशिएंट यू नो एक्सक्रीशन विच इज़ गोइंग टू बी अ रिफ्लेक्शन ऑफ हाउ वेल वी आर डाइजेस्टिंग फूड एंड देयरफॉर हाउ वेल वी आर असिमिलेटिंग फूड, देन द बेसिक रूल ऑफ स्विचिंग ऑफ टीवी व्हाइल ईटिंग हैज़ टू बी फॉलोड. जब हमारा वज़न बढ़ता है, हमको थायराइड होता है, या हमारा बच्चों के बाद जब वज़न घटना नहीं है, या डायबिटीज़ होता है, हार्ट डिसीज़ होता है, जो भी हमको होता है, प्री डायबिटीज़ होता है. आई लव द टर्म प्री डायबिटीज़, यू नो, बिकॉज इट स्केयर्स पीपल ऑफ. आपको प्री डायबिटीज़ है, मतलब क्या, गॉड नोज, बिकॉज द फैक्ट इज़ दैट वी आर ऑल प्री डेथ. तो वी आर ऑल प्री डेथ, वाई शुड वी बी स्केयर्ड ऑफ बींग प्री एनीथिंग एल्स? बट वाई वी आर अलाइव, एटलीस्ट हमको खाने का तो मज़ा लेना चाहिए, बिकॉज मरने के बाद कोई खा नहीं सकता है. तो वाइल वी आर अलाइव वी शुड ईट, एंड मज़ा कैसे ले सकते हैं? टीवी बंद करके. तो सिर्फ टीवी नहीं बट आईपैड, फ़ोन, ये सब कुछ हमारा बंद होना चाहिए. पर आजकल ऐसे हो गया है कि अगर टीवी नहीं तो फ़ोन तो चालू ही रहता है. एंड इफ़ यू आर यंग तो खाना खाने के पहले हम लोग खाने का प्लेट का फोटो वोटो ले लेते हैं और फिर दूसरों को भेज देते हैं, व्हाट एम आई ईटिंग, यू नो, इंस्टा पे स्टोरी, यू नो, ईटिंग समोसा टुडे, वाओ, आई एम गोइंग टू वर्कआउट एक्स्ट्रा टुमारो. सो ऑल दोज काइंड ऑफ थिंग्स वी स्टार्ट डूइंग. पहले जब मैं टॉक्स पे जाती थी, आई टू टेल पीपल कीप योर फोन्स डाउन एंड नाउ दैट यू आर योर सिट योर एंड लुक एट मी एंड टॉक एंड स्टफ लाइक दैट, देन आई रियलाइज्ड इट्स नॉट गोइंग टू बी पॉसिबल. 2018 हो गया, 2020 हो गया, मे बी इन 2050 इफ आई एम स्टिल बींग कॉल्ड फॉर टॉक्स, नो वन मे इवन नो दैट आई एम योर एंड गोन, यू नो. सो दे मे जस्ट वॉच मी ऑन द फोन वाइल आई मे बी लाइक फिजिकली देयर. सो हु नोज वॉट विल हैपन. बट इन द मीन वाइल, वाइल ए आई हैज नॉट टेकन ओवर, while we still have some humanity left within us. Humanity left है कैसे अपने को पता चलेगा? Only if we begin to eat with all our senses. नहीं तो कितना खाने का है ये बताने के लिए भी हम लोग को पैसा दे के किसी प्रोफेशनल के साथ एंगेज करना पड़ता है, या कोई ऐप डाउनलोड करना पड़ता है, या किसी वेबसाइट पर जाना पड़ता है. लेकिन हर एक बच्चा
जब बॉर्न होता है दे आर बॉर्न विद द एबिलिटी टू सेल्फ टर्मिनेट द एक्ट ऑफ ईटिंग. ऐसा कोई बेबी ही नहीं है जिसने इतना दूध पी लिया कि वो मर गया या इतना दूध पी लिया कि उसको ओवर ईटिंग या ओवर ड्रिंकिंग हो गया. वी हैव ऑल्सो बीन दोज ह्यूमन बींग्स हु कुड नो वेयर टू स्टॉप ईटिंग. आपके घर पर अगर 2-3 साल तक के उम्र में बच्चे रहेंगे और यू ट्राई ओवर फीडिंग, आप देखो क्या होता है, पूरा खाना आपके ऊपर आ जाता है. लेकिन एक बार हम लोग अडल्ट हो गए तो फिर हम लोग कितना भी खा सकते हैं, यू नो, क्योंकि अभी हम लोग को टी वी कोई दिखा रहा है तो हम लोग कितना भी खाएंगे. उस खाना खाने के 15 मिनट बाद हमको रियलाइज होता है बहुत खाया, मतलब कभी रियलाइज भी नहीं होता है. So, you know, we have to stop watching TV, we have to stop being on the phone, we have to stop updating whatever it is that we are updating on our phones while eating. Is this possible? Yeah, I think this is step 5, yeah? So, do this and make sure ke ye aap se chalu karo. You know, like people, when they come to talks like this, they will go home and tell everyone else. कि अभी तुम लोग ये ऐसा चालू करो, तुम लोग गरीब लोग ऐसा सब चालू करो, तो पहले आप लोग चालू करो, यू नो, तो आप चालू करो, लीड बाय एग्जांपल. अगर टीवी चालू है तो टीवी सिट विथ योर बैक टू द टीवी एंड ईट. इफ वी आर अनेबल टू गो बैक टू वन बाथरूम पर हाउस होल्ड, लेट्स एटलीस्ट गो बैक टू वन टीवी पर हाउस होल्ड. एटलीस्ट उतना तो हमको करना चाहिए. हाउ मेनी टीवीज डू वी हैव करंटली? एक से तो ज़्यादा ही रहता है. और उसी के वजह से, बिकॉज वी आर कॉन्स्टेंटली वॉचिंग टीवी एंड थिंग्स लाइक दैट, वी आर ऑल्सो एक्सट्रीमली डेफिशिएंट इन विटामिन डी, विटामिन B12. हैव यू सीन दैट? या वाई आर वी गेटिंग लो इन विटामिन डी एंड विटामिन B12? यू नो, वी आर वेल टू डू पीपल, वी हैव इनफ टू ईट, वी गो टू गुड स्कूल्स, वी हैव enough to wear on our bodies. तो vitamin D और B12 का deficiency आया कहाँ से? Hemoglobin का deficiency आया कहाँ से? Lack of digestion और assimilation से. वो क्यों आया? क्योंकि हम लोग constantly distracted रहते हैं while we are eating. So TV बंद करके चबा चबा के खाना is point number 5. That's your step to a healthy life. Will you do that? हाँ, from today. Very good. Step number 6. Make sure that you're staying extremely active through the day. Active matlab kya? Chaliye, various places pe. Right now when I was coming in Nagpur, I think has best of both the worlds. Small town jaisa bhi hai, bade shahar jaisa bhi hai. Facilities of a big town or big city, vibe of a small town. You know, you have the greenery, you have flowers, you have trees, you have people who are interested in each other, all of those things. How should this help you? This should help you in staying more active. Staying more active मतलब अगर आप आपके दोस्त के घर पर जा रहे हो या कहीं भी जा रहे हो तो चल के जाओ, गाड़ी में मत जाओ. अगर आपको कुछ बाहर जाके खरीदना है तो चलो. अगर आपको खुद का चाय का कप उठाना है तो चलो. यू नो, चाय कॉफ़ी पी लिया, खुद का प्लेट जाके आप खुद धो भी सकते हो. यू नो, इवन इफ़ यू लिव इन करोड़पति लेन, देर इज़ वन ना योर. सो वॉक अराउंड more and more. Why? Because the more you walk and the more you stay active, the more wealth and the more health you will leave behind for the next generations. There is nothing, you know, we constantly feel that our children should inherit a whole lot of health from us, wealth from us. But they don't need wealth. Beyond a point, wealth becomes a liability on everyone, including on the person who has earned all that. But what our children really need is the safety and security that my parents are fine. You know, my parents are healthy. मेरी माँ अगर ऑस्ट्रेलिया या USA में ट्रिप में जाएगी तो उसके लिए मेरे को व्हील चेयर बुक करने का ज़रूरत नहीं है. शी विल वॉक द एंटायर एयरपोर्ट एंड वॉक बैक. इफ माई फादर इज 75, आई कैन गिव हिम फॉर अ गिफ्ट a trek to the Himalaya and he will be able to do it. No big deal. The fact that he's led such a good life means that he is more capable of being on his feet. Now that is something that we have to strive to give to our children. Otherwise we turn 60, 70 and then, you know, our 30 and 40 year olds are waiting with us outside the doctor with like report after report, wanting to know ke kaun sa medicine badle, kya kare, कितना है हेल्थ इंश्योरेंस, डॉक्टर कितना भी पैसा जाने दो, इसको बचाओ. यू नो, द ओनली थिंग जो हमारे लोगों को बचाता है वो है दिन भर की एक्टिविटी.
तो जिसमें आपको जेन्युइन इंटरेस्ट है उस आदमी या उस औरत को दिन भर चलाओ. तो घर पे कीप देम एक्टिव एंड ऑल्सो आउटसाइड कीप देम एक्टिव. यू इवन हैव फुटपाथ्स एंड स्टफ योर. मुंबई में फुटपाथ नहीं है, मुंबई में रास्ता भी नहीं है, यू नो. सो यू हैव रोड्स, यू हैव फुटपाथ्स, पुट देम टू गुड यूज एंड स्टे मोर एक्टिव एंड नेवर एवर कन्फ्यूज एक्टिविटी विद एक्सरसाइज. हमारे यहाँ पे क्या हो जाता है, फ्यूडलिज्म में क्या हो जाता है कि हमको लगता है कि अगर हम अमीर हो गए इसका मतलब ये है कि अभी हमको हमारा शरीर कम से कम हिलाना है. अगर हम लोग गाड़ी में भी बैठना चाहते हैं तो मे बी वी हैव द स्ट्रेंथ टू ओपन द डोर, पर कोई और खुलेगा. गरीब आदमी दरवाज़ा खुलेगा, अमीर आदमी सिर्फ बैठेगा. हु नोज लेटर दे मे नॉट इवन नीड टू सिट. एंड इवेंचुअली ऐसा ही कंडीशन आ जाता है कि बैठने को भी प्रॉब्लम होता है, क्योंकि इतना हम लोग कम बॉडी यूज़ करते हैं कि बैठने में भी प्रॉब्लम, उठने में भी प्रॉब्लम. सो वी मस्ट मूव एंड वी मस्ट नॉट कन्फ्यूज वेल्थ विथ इनएक्टिविटी. जितने ज़्यादा आप वेल्दी हो उतना आपको ज़्यादा मूव करना चाहिए. इफ यू आर द रिच ऑफ द सिटी देन वन ऑफ द थिंग्स दैट यू शुड बी डूइंग इज मूविंग मोर, क्योंकि जो अमीर लोग करते हैं वही गरीब लोग कॉपी करते हैं. तो इफ यू आर गोइंग टू स्टे मोर एक्टिव देन एवरी वन एल्स इज गोइंग टू बी कॉपिंग दैट. अरे वो चल के जाते हैं, यू नो, अरे वो खुद अपना पेपर लेके आते हैं, अरे वो खुद अपना चाय लेके आते हैं. सो दीज आर थिंग्स दैट पीपल टॉक अबाउट एंड दे शुड, बिकॉज इट्स अ गुड थिंग टू टॉक अबाउट. इट मच बेटर देन यू नो गाड़ीपुरा एयरपोर्ट के अंदर तक लेके जाते हैं. मच बेटर देन दैट. इट्स अ गुड थिंग टू एस्पायर फॉर, टू बी एज हेल्दी एज समवन एल्स. सो इज दिस क्लियर? सो बी मोर हेल्दी एंड विद दैट एक्सरसाइज. एक्सरसाइज और एक्टिविटी में डिफरेंस क्या है? एनी एक्टिविटी अगर उसका चैलेंज लेवल आपने ऊपर कर दिया तो देन इट बिकम्स एक्सरसाइज. ओके, और कितना एक्सरसाइज करना चाहिए हमको? हर हफ्ते 150 मिनट्स हर हफ्ता. मतलब अबाउट हाफ एन आवर एवरी डे और वन आवर एवरी अदर डे. उतना टाइम सब लोगों के पास है. हाँ, नागपुर में रहने का बेनिफिट कम से कम अपने पास इतना तो होना चाहिए कि 150 मिनट्स पर वीक अपने पास है, बिकॉज इट्स नॉट लाइक अ लाइफ इन मुंबई. हम लोग एटलीस्ट 4 घंटा एक जगह से हर रोज, पीपल आर 4-4.5 आवर्स ऑन द रोड मिनिमम एंड दे फील ग्रेट. अरे इतना तो होता है, आज तो खाली 4 घंटा लगा, अदरवाइज कभी कितना भी लग सकता है. वी टॉक ऑफ स्टोरीज ऑफ कितना तेरे को टाइम लगा, मेरे को 6 घंटा लगा, मेरे को सिर्फ 4 आवर्स. ओ अमेजिंग. सो वी हैव टू लाइक मेक टाइम फॉर एक्सरसाइज एंड 150 मिनट्स ऑफ एक्सरसाइज पर वीक. एंड वॉट काइंड ऑफ एक्सरसाइज, वॉट्स द बेस्ट एक्सरसाइज? वॉकिंग. देन वॉट इज एक्टिविटी? इफ यू हैव लेग्स देन वॉकिंग इज नॉट एन एक्सरसाइज, वॉकिंग इज एन एक्टिविटी. तो अगर लेग्स हैं चेक करो है कि नहीं, अगर है सो देन वॉक एज अ मीन्स ऑफ एक्टिविटी. वॉकिंग इज नॉट एन एक्सरसाइज. वॉट्स एन एक्सरसाइज? ओके, यू नो, सो वन ऑफ माई मोस्ट फेवरेट कोट्स फ्रॉम एक्सरसाइज फिजियोलॉजी इज दैट द बेस्ट एक्सरसाइज इज द वन दैट गेट्स डन. जो हो जाए वही सबसे अच्छी एक्सरसाइज है. तो वी हैव टू रिमेंबर दैट इट्स लाइक सबसे अच्छा हस्बैंड कौन है? जो अपना है वो. देयर इज नो सच थिंग एज अ गुड हस्बैंड. तो जो है वही बढ़िया है. सो द बेस्ट एक्सरसाइज इज द वन दैट गेट्स डन. हाउ डू यू एंश्योर दैट यू डू दैट एक्सरसाइज? बाय प्लानिंग अहेड. हर संडे को प्लान करो कि मंडे से सैटरडे में क्या क्या करने वाले हो. अभी आपका दिवाली विवाली सब चालू होएगा तो कितने लोगों के यहाँ पे पार्टी पे जाने का है, कितना लेट नाइट्स होने वाला है, क्या होने वाला है. एंड फिल दोज हाफ एन आवर ब्लॉक्स एवरी डे. यू नो ऑन ट्यूजडे में बी आई कैन एक्सरसाइज एट 4 o'clock, मे बी ऑन मंडे एट 7:30, बट मेक श्योर दैट योर एक्सरसाइजिंग. योगा हो, वेट ट्रेनिंग हो, रनिंग हो, स्विमिंग हो, साइकिलिंग हो, स्कीइंग हो, जो भी आपको अच्छा लगता है, बट एट अ चैलेंजिंग लेवल. सो इफ यू कैन वॉक इट इज़ एक्सरसाइज, इट इज़ एन एक्टिविटी, इट इज़ नॉट एन एक्सरसाइज. बट देन इफ यू स्टार्टेड वॉकिंग अप अ हिल और इफ यू स्टार्टेड रनिंग एवरी फ्यू मिनट्स ऑफ वॉकिंग देन इट वुड क्वालिफाई एज एक्सरसाइज. सो कॉन्स्टेंटली चैलेंज योर सेल्फ फॉर दीज 150 मिनट्स. इज दिस ओके? और जो आपको भाता है वो एक्सरसाइज करो, लेकिन हर हफ्ता करो, हर महीना करो, हर साल करो,
सालों साल करो, नॉट जस्ट टिल माई कजन गेट्स मैरिड, यू नो डिसम्बर दिवाली, नॉट फॉर ऑल ऑफ दीज थिंग्स, बट फॉर द रेस्ट ऑफ आवर लाइफ्स. कि जब हम मरे तो भी लोगों को कहना चाहिए आज सुबह ही वॉक करके आई थी. सो मतलब शी वॉज इन गुड हेल्थ. सो टिल द लास्ट डे ऑफ आवर लाइफ वी हैव टू बी एक्सरसाइजिंग. सो इज दिस क्लियर? दैट्स स्टेप नंबर 6. एंड द लास्ट स्टेप विच इज एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट, अगेन समथिंग विच वी ओवरलुक बट अगेन समथिंग विच वी ऑलवेज हैव नोन, इज दैट वी मस्ट गो टू बेड एट अ फिक्स्ड टाइम एवरी डे. How many of us are going to bed at a fixed time every day? Not bad. What is that time? 1 a.m.? So it has to be thus. Good. So anywhere between 9:30 to 10:30 is supposed to be a good time to go to bed. Why is it supposed to be a good time to go to bed? Because when we sleep at about 9:30 or 10:30, or then if we wake up at 5:30, 6:30, anywhere from between 5 and 6, then that's the time when we actually get our peaks of the growth hormone, our peaks of IGF-1, which is called as insulin-like growth factor 1, our peaks of various hormones that help us stay young. आपने देखा रहेगा कि अगर किसी को कुछ stress हो गया life में, तो one of the things जो उसका उड़ता है वो है नींद. और जब नींद उड़ जाती है तो एक महीने के बाद अगर आप वो आदमी को मिलो तो आपको ऐसा लगता है कि 10 साल से इसका उम्र बढ़ गया. तो 10 साल से ये लोग का उम्र एक ही महीने में क्यों बढ़ जाता है? क्योंकि इनका जो एज अप्रोप्रिएट ग्रोथ हार्मोन का पीक आना चाहिए या एज अप्रोप्रिएट IGF-1 का जो पीक आना चाहिए वही नहीं होता है. वो क्यों नहीं होता है? हम लोग नहीं ठीक से सो पाते हैं उसके लिए. तो दिन का चैन और रातों की नींद सिर्फ इश्क हराम कर सकता है, यू नो, लाइक नॉट डाइट एंड स्टफ लाइक दैट. आजकल हम लोग इतने वियर्ड डाइट्स करने लगे हैं कि कभी कभी उसके वजह से भी हमको नींद नहीं आती, क्योंकि कुछ खाया ही नहीं रहता है रात को, यू नो, लाइक समटाइम्स वी आर ईटिंग ओनली थिंग्स लाइक सूप एंड सैलड, या और एट अदर टाइम्स आई डोंट नो व्हाट वी आर ईटिंग. मे बी क्या खाते हैं और पॉपुलरली डाइट्स में सूप एंड सैलड, ओनली प्रोटीन. उसका तो मतलब खाने का नाम भी नहीं है उसमें, खाली प्रोटीन दे दो, मतलब क्या. सो अच्छा नींद किस चीज़ से आता है? अच्छे खाने के साथ. और वॉट इज दैट अच्छा खाना विच विल लीड टू गुड स्लीप? भात. लाइक स्पेशली थिंग्स लाइक दाल राइस, वरण भात, खिचड़ी कढ़ी, इज ऑल दिस अ पार्ट ऑफ योर फूड हेरिटेज? या जस्ट लाइक हाउ भाकरीज आर अ पार्ट ऑफ योर फूड हेरिटेज, इवन राइस इज अ पार्ट ऑफ आर फूड हेरिटेज. एंड इट्स अ लाइट ग्रेन टू डाइजेस्ट इन द नाइट. सो eat a wholesome meal for dinner, and then in about 2 hours you should know that you should be sleeping. And then once you sleep, aapko agar aapne acha dinner khaya hai to aapko neend bhi achhi aayegi. Lekin sote sote tv dekhna chahiye ya nahi dekhna chahiye, sote sote phone dekhna chahiye ya nahi dekhna chahiye? So obviously jaise khate khate nahi dekhna chahiye, waise sote sote bhi nahi dekhna chahiye. Bedroom ke bahar phone hona chahiye, bedroom ke bahar tv hona chahiye. Okay, आजकल हम लोग का क्या हो जाता है, टीवी और फोन बेडरूम के अंदर आ जाते हैं और मन और चैन बाहर चला जाता है. सो वी नीड टू मेक श्योर दैट आर माइंड एंड सेंसेस आर विद अस व्हेन वी आर स्लीपिंग, एंड दैट वी शुड स्लीप एट अ फिक्स्ड टाइम एवरी नाइट. व्हाट अबाउट वीकेंड? शुड वी बी वेकिंग अप लेट ऑन अ वीकेंड? नो. इफ यू मस्ट वेक अप लेट ऑन अ वीकेंड, इट शुड बी मैक्सिमम बाय 1 आवर. अगर 1 घंटे से ज़्यादा आप सो पा रहे हो वीकेंड पे, कि यू नो इवन इफ आई से ओके टिपिकली आई वेक अप एट 6 o'clock, बट देन ऑन अ वीकेंड आई एम इफ आई एम वेकिंग अप एट 11 o'clock, इट मीन्स दैट आई एम नॉट स्लीपिंग वेल ऑन एनी नाइट थ्रू द वीक. बट ओनली इफ यू आर एबल टू मैक्सिमम एक्सटेंड योर स्लीप ऑन अ वीकेंड बाय अबाउट 1/2 hour टू 1 hour, इट मीन्स दैट यू आर ऑलरेडी इन गुड हेल्थ. सो यू डोंट इवन नीड अ वेइंग स्केल टू चेक योर वेट. You can just check how you wake up and you and how you sleep, and you will know whether you're in good health or not in good health. So is that also clear for everyone? Okay, good. So will you sleep to a fixed bedtime? Good. Right. That's good. Will you sleep? Will you stay active and exercise? Stay active every day and exercise 150 minutes every week.
Good, very good. And what else will you do? You will switch off the TV while you're eating. You will eat your ghee and your samosa and your chutneys. You will have your poha and upmas, you know, for nashta. And in the morning, you will start your day with a banana, yeah, or with a, like maybe with handful of nuts at the most. But start your day with something, not with tea or coffee. So is this more than clear as 7 steps? Okay, good. So now you start following those. We have a little bit of time for Q&A. So if you have any questions, what I would suggest is that you put your hand up and then you stand up and you can ask your question. Yes. Aap poochiye. Aap poochiye. Yes. Okay, all right. People who get migrated from here to Punjab or South India or from here to USA, for them what do you suggest? तो उनका बात क्यों करें अभी तो हम लोग इधर करते हैं. उनका चीज़ है ना जैसे. चल रहा है. What should you do if people have migrated and have moved out of Nagpur? Number one, feel bad for them, you know. Number two, know that, you know, grains and pulses and spices are things that you can still eat from where you grew up. क्योंकि वो लंबे चलते हैं, वो आप ज़्यादा स्टोर भी कर पाते हो. और फ्रूट, वेजिटेबल्स, डेयरी एंड मीट should be locally sourced, which is all that you should be doing. Rice आपको कौन सा खाना चाहिए, कौन सा भी rice जो आपके 100 kilometers के around grow होता है. आप एक काम कर दीजिए, आप इधर mic इधर लेके आइए, आप इधर खड़े रहिए, आप mic लेके आप इधर आ जाइए. इधर बैठो. I'll tell you what to do. Sit. Look. So, yeah. So that's all that you need to do. You can eat anything that grows around 100 to 150 kilometers around you. All of that will get counted as local. ठीक है? Fine. अभी आप में से जिन-जिन लोगों को questions है, because if there are more questions, what we'll do is he's going to be sitting here. Since we've spoken about activity, आप activity करके आप यहाँ तक चल के आइए, okay? आप ही mic पकड़िए, लोगों के हाथ में mic मत दीजिए. So you can just come here, queue up. आप बैठो, आप बैठो, आप बैठो, ऐसा. आप mic ऐसा पकड़ो, उनको पकड़ने मत. All right. Yeah. So you can, when you're queuing, yeah. Maybe first 10 people and then we should stop. Yeah. One, just queue this way on the left. Last Monday that we should use local food and we should eat rice. So my husband is very much protein free and he follows diet and exercises very much. So I showed him your video and he started eating rice, but in a week he gained 2.5 kgs. Okay. So okay, give the mic back. लोग माइक लेंगे, आप पकड़ के रखिए. So okay, fine. So the thing is कि ऐसे मौकों पे क्या किया जाए, एक तो हस्बैंड को छोड़ो या वेइंग स्केल को छोड़ो. So that's one of the choices that you have to make and you must know that if that weighing scale किस चीज के लिए बनी है. Weighing scale बनी है profits बनाने के लिए. वेइंग स्केल हेल्थ के लिए नहीं बनी है. वेइंग स्केल इस चीज़ के लिए बनी है कि आप आओ, आपका आधे सेकंड में वज़न हो जाता है, वज़न देखते ही लोगों का दिल ऑलरेडी बैठ जाता है, फिर वो इतने वल्नरेबल स्टेट में रहते हैं, इट्स लाइक बकरे को हार पहना दिया, अभी काटो इसको, यू नो. सो एनी वेट लॉस प्रोग्राम, एनी मेडिसिन, एनी काइंड ऑफ प्रोसीजर कैन बी सोल्ड टू यू वंस यू हैव बीन वेट. So what you should tell your husband is that how does he know that eating rice is effective for him? If his exercise performance is better, okay? If he's sleeping better, if he's waking up fresher, if he's fighting lesser with you, okay? If he's more active and efficient around your daughter. So if his metabolic health improves, then the food that he's eating is good. Then what he's eating is making him healthy. Just losing weight makes no one healthy. Hmm? All right, so good. Yes, thank you. Good evening, ma'am. I'm usually following your tip, that is eating banana in the morning. And by profession, I'm a psychologist and I advise people to have banana on, like I'm running on your lines. But they say is ki, are wo natural nahi hai, wo bhatti mein paka hua hai, uska koi fayda nahi, so what should be my answer to them?
And my second question is that you say okay. All right, thank you. Where was this my last person? I can't see her. Actually, you're sitting. Okay, where were you? But not a lot of people came ahead of you. नहीं ना आप ही हो ओके हाँ ठीक है तो आप बैठिए तो जिन जिन लोगों को ये टेंशन है कि मेरा खाना कहीं और भट्टी में बना है उनको बोलो कि बनाना का पेड़ तो कोई भी लगा सकता है नागपुर में तो बहुत जगह है हर कोई अपना एक एक लगा सकता है और फ्रेश बनाना कैसा लेना चाहिए वो भी एक आर्ट है जो हम हमारे दादी नानी से वगैरह सीख सकते हैं सो दैट इज एग्जैक्टली व्हाट वी विल नीड टू डू बनाना की भी जो डाइवर्सिटी है ना वो आजकल कम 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 होती जा रही है आप बाहर जाके देखो आज शायद नागपुर में भी कैलिफोर्निया का बनाना मिलेगा या कैलिफोर्निया का एप्पल मिलेगा या न्यूजीलैंड का कीवी मिलेगा आपको यहाँ लोकल प्रोड्यूस नहीं मिल रहा है क्यों नहीं मिल रहा है क्योंकि हम लोग उसे खरीद नहीं रहे हैं तो जैसे हम लोग उस ज्वेलरी पीस को ढूंढते हैं उस साड़ी को ढूंढते हैं उस ब्लाउज पीस को ढूंढते हैं वैसे ही हमें उस केले को भी ढूंढना चाहिए थैंक यू सो मच यस मैम यू टुडे अबाउट कोकोनट ऑयल बट पीपल से दिस कच्ची गाने का तेल इज बेटर और दिस ऑलिव ऑयल इज दैट पीस सर मैंने तो बोला कि कच्चे गाने का पीनट ऑयल इज बेटर और कोकोनट ऑयल या कोकोनट आप कोकोनट का चटनी बनाओ और पीनट का ऑयल यूज करो ऑलिव ऑयल अच्छा है जब आप इटली में जाओ तो आप ऑलिव ऑयल यूज करो थैंक यू Yeah, I heard a lot about you and we are impressed by your Thank talk. Thank you, sir. And you speak so well and so many times we get WhatsApp messages and we are delighted because you have given us so many liberties. Otherwise, you know, for a fat man like me... You're not a fat man. Yeah, I've reduced 12 kg. Very good man. Anyway, Show off. Okay, my question is... Like there's a lot of Giscard's diet and Dixit Sir's diet and Atkins diet. So just please throw some light on that. See, the best light that I can throw is that, you know, diet jab hum karte hain, hum jab investment karte hain, toh hum kaisa wala investment karte hain? Ke jo humko lambe samay mein achha return de. Correct? We are constantly looking on return on investment and we have all been taught ke at least 3 saal tak toh humko dekhna chahiye, at least 5 saal tak toh dekhna chahiye. When we are adopting a diet, and making it a part of our life, we have to think of a 50-year return on investment. That I should eat and I should adopt something in my life today that I can continue for the next 50 years and I am happy for my children to inherit this and I'm also happy for my grandchildren to inherit this. This is something which will do 3 things. A, keep me in good health. B, keep my local economy thriving, you know, ताकि मेरे बच्चे और मेरे पोता पोती को local बनाना मिल जाए भट्टी वाला नहीं And the third thing is that it also keeps my ecology in a good place. So anything that which looks after your health, your economy and ecology is a good diet. और सबसे बड़ा dietitian कौन है सबसे बड़ी dietitian हमारा खुद का पेट आज हम लोग क्या करते हैं खुद के पेट का छोड़ के बाकी हर किसी का सुनते हैं विच इज वेयर ऑल द प्रॉब्लम्स कम फ्रॉम सो खुद का सुनिए और हेल्थ इकोनॉमी इकोलॉजी की तरफ से सोचिए थैंक यू यस आई एम वेरी हैप्पी टू थैंक यू एक्चुअली माय हस्बैंड इज हैविंग डायबिटिक नेफ्रोपैथी विद स्लाइट प्रोटीन लॉस व्हाट टाइप ऑफ डाइट एवरीथिंग दैट वी डिस्कस टुडे इज गोइंग टू बी गुड फॉर हिम यू नो अ लॉट ऑफ टाइम्स व्हाट वी हैव बीन sold to by the industries कि अगर आपको diabetes है आपको ये खाना चाहिए आपको वजन कम करना है आपको वो खाना चाहिए आपको बच्चे चाहिए आपको और कुछ तीसरा खाना चाहिए but for everything basic commonsensical principles all the 7 things that we have discussed are good for him it will help him arrest the protein loss and he will find good energy in his legs also it's just that with neuropathy when it comes to exercise nephropathy okay he should start with weight training so look for a good trainer start him with weight training it will really help him okay thanks हेलो मैम ब्लेस्ड टू हैव यू हियर थैंक यू मेरा क्वेश्चन ये है कि जैसे आपने कहा कि गाय का घी खाना चाहिए तो अगर दाल चावल में घी पसंद ना हो तो दूध में घी मिला के पी सकते हैं बिल्कुल क्यों नहीं मैंने अभी यही तो कहा कि सबसे बड़े डाइटिशियन तो हम ही हैं कि अगर हमको दाल चावल में नहीं घी में मिल्क में पसंद आता है तो हमको मिल्क में डालना चाहिए अच्छा और एक ही क्वेश्चन थैंक यू यस ओके फर्स्ट आई लव यू थैंक यू लव यू बाय
and I want to ask you about hormonal imbalance that we face nowadays and how do you like to remove that? Right. So most times the hormonal imbalance that we are facing begins with insulin resistance. Insulin resistance hai, uske wajah se PCOD hai, uske wajah se thyroid hai, uske wajah se pre-diabetes, diabetes, sara kuch hai. So what is it that we can do? Three very important things. Number one, strength training is important along with yoga. So do both, okay? That's the first thing. Secondly, fix a bedtime. And ensure that you're keeping up with that bedtime. And the third thing is, add more ghee to your diet. If you do these three things, it will help you with your hormones. Thanks. Yes, ma'am. Hello, ma'am. मेरे को diabetes है, diabetes है. तो आप बोलते हैं ना वजन उठाना चाहिए. हाँ. तो मैं gym में वजन उठाया ना, तो मेरी आँखों की असर आ गई. तो कितना retina हो गया, और मेरी आँखें नहीं हो गई. तो आपको जब जब जिम में जाते हो यू एंगेज विद अ प्रॉपर ट्रेनर एंड डू इट प्रॉपर ट्रेनर के साथ कीजिए जब आप एक्सरसाइज करते हो वो चाहे योगा हो या वेट ट्रेनिंग हो आपको प्रॉपर अंडर सुपरविजन करना चाहिए तभी उसका फ़ायदा होता है हम लोग दवाई लेने के लिए कैसे डॉक्टर के पास जाते हैं किसी जानकार आदमी के पास जाते हैं वैसे ही एक्सरसाइज में प्रोफेशनल्स रहते हैं हमको उन जानकारों के पास जाना चाहिए जो हमें सही एक्सरसाइज और सही तरीका उसका बता पाए आपने कहा कि रात के दाल चावल खा रहे तो शुगर पेशेंट है तो उनको भी चावल चलेगा यस ले लीजिए चलेगा ना इसीलिए तो देखो दाल चावल सब लोग खाते हैं करेक्ट सबको तो डायबिटीज नहीं होता है ऐसे कंट्रीज में भी डायबिटीज होता है जहाँ पर लोग दाल चावल नहीं खाते हैं अमेरिका में अमेरिका इज अ लार्ज नंबर ऑफ डायबिटिक्स ऑस्ट्रेलिया इज अ लार्ज नंबर ऑफ डायबिटिक्स आर दे ईटिंग दाल चावल दे आर नॉट ईटिंग दाल चावल लेकिन हमारे यहाँ पे हम लोग क्या कर देते हैं कि हम लोग हमारे हर एक फूड हेरिटेज को डायबिटीज के साथ जुड़ देते हैं कि बनाना के साथ डायबिटीज होता है मैंगो के साथ डायबिटीज होता है सीताफल के साथ डायबिटीज होता है चिक्कू के साथ डायबिटीज होता है जैकफ्रूट के साथ डायबिटीज होता है दाल चावल के साथ डायबिटीज होता है समोसा के साथ डायबिटीज होता है और सारा जो फूड इंडस्ट्री से आता है ओट्स हो या बाहर से जो आया कीनवा हो या कीवी आया या राइस ब्रैन ऑयल हुआ तो वो सबसे डायबिटीज़ नहीं होता है ऐसा हम मानते हैं लोग अपना डाइट चेंज भी कर देते हैं और उसके बाद भी डायबिटीज़ को बरकरार ही रहता है सो व्हाट वी हैव टू नो इज दैट इट इज़ नॉट दाल चावल विच हैज़ लेड टू डायबिटीज़ इट इज़ लॉस ऑफ मेटाबॉलिक हेल्थ एंड इम्प्रूव करने के लिए उसको इम्प्रूव करने के लिए ऑल ऑफ दी सेवन थिंग्स दैट वी हैव डिस्कस्ड दे विल नीड टू डू एंड ही कैन सेफली ईट दाल चावल बट अ डायबिटिक हैज़ टू इंश्योर दैट देर इज़ घी ऑन दैट दाल चावल क्योंकि अगर घी नहीं रहेगा तो देन द ब्लड शुगर्स वोंट बी एज स्टेबल एज दे कैन बी विद दाल चावल थैंक यू यस मैम आपने कहा कि सुबह सबसे पहले नाश्ते में एक बनाना स्टार्ट करना बनाने से स्टार्ट करना चाहिए अपना ब्रेकफास्ट तो डायबिटीज जिसको है वो भी बनाना ले सकते क्या वही मैं तो मिल गया आई नो या मिल गया ना आपको तो जितने भी लोग डायबिटिक है वो बनाना मैंगो सीताफल चिक्कू जैकफ्रूट ये ज़रूर खाए डॉक्टर्स देमसेल्स से नहीं खाओ क्यों कहते हैं डॉक्टर्स देमसेल्स बिकॉज डॉक्टर्स के सिलेबस में ये सब आता ही नहीं है और अगर आप डॉक्टर्स को सही मात्रा में पूछो और अगर आपको जेन्युइन डॉक्टर मिलेगा तो आपको बताएंगे कि एक्चुअली वी डोंट स्टडी फूड एंड न्यूट्रिशन एनी डॉक्टर विल कन्फर्म दैट आई हैव स्टडीड यू नो स्पोर्ट्स साइंस एंड न्यूट्रिशन हम लोग को भी लोकल फूड फार्मिंग क्रॉप साइकिल लैंड यूज वाटर रिसोर्सेज गवर्नमेंट पॉलिसीज MSP इसके बारे में कुछ भी नहीं सिखाया जाता है हम लोग को भी सिर्फ कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन फैट अगर ये कॉम्पिटिशन जीतोगे तो ये सीरियल कंपनी में आपको जॉब मिलेगा अगर आप यू नो अगर आपका स्पोर्ट्स डे है तो आपको जूस कंपनी से टी शर्ट्स मिलते हैं द प्रॉब्लम इज दैट इंडस्ट्री इज एंट्रेंच्ड इनटू आवर एजुकेशन सिस्टम अदरवाइज इफ यू टेक्निकली लुक एट इट आपको डॉक्टर ने एप्पल को यस बोला कि नहीं यस बोला ना क्यों बोला एप्पल तो यहाँ का है भी नहीं एप्पल आया इंडिया में 18
74 में, बट एप्पल इज अ पार्ट ऑफ द सिलेबस, तो एप्पल खाना चाहिए, मतलब फ्रूट खाना चाहिए. तो आइडियली क्या होना चाहिए कि बाय द टाइम यू कम आउट एंड स्टार्ट वर्किंग इन रियल लाइफ, यू शुड नो कि फ्रेश फ्रूट खाना चाहिए. आप जहाँ के हो वहाँ का फ्रेश फ्रूट खाना चाहिए, बट समहाउ वी डोंट गेट दैट. वी कीप थिंकिंग दैट एप्पल अ डे कीप्स अ डॉक्टर अवे, एप्पल अ डे कीप्स अ डॉक्टर अवे. हम लोग बैठे रहते हैं वेटिंग रूम में एंड ऑल दैट हैपन्स इज दैट 8 बजे का अपॉइंटमेंट 12 बजे लगता है. दैट्स हाउ दे स्टे अवे फ्रॉम अस. या सो बनाना